चलो भाई नीचे उतर जाओ। अरे भाई मेरा हाथ देख कर मैंने तो उसका हाथ दबा दिया, अब ये मुझे छोड़ेगा नहीं। अरे भाई आराम से आगे मोड़ है। अरे भाई तुमको देख के चलाना चाहिए ना, पूरा कपड़ा गंदा कर दिया। चलो भाई खींचो। अबे यार तुमको मैं खींचने के लिए बोला था। भैया ये तरबूज एडजस्ट नहीं हो रहा है, जरा आके देखिए तो। अबे यार तुमसे एक काम भी नहीं होता है, तो मैं लगाता हूँ। ऐसे लगाया जाता है। अरे भाई ऐसे भी नहीं हो रहा है, ऐसे लगाते हैं, ऐसे भी नहीं हो रहा है। मेरे पास एक धांसू दिमाग है।